Very good morning. Today is the second Sunday before Easter, and the theme for our meditation this morning is the meaning of the death of Christ. आज पुनरुत्थान पर्व से पूर्व का दूसरा रविवार है और हमारी आराधना का विषय है प्रभु यीशु के क्रूस का मायना. हम परमेश्वर की तारीफ में गाएंगे. We shall sing the life survey upon his cross. Our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. सर्वशक्तिमान परमेश्वर आपके सन्मुख सबके हृदय खुले हैं. आप सबकी अभिलाषाओं को जानते हैं और आपसे कोई भी भेद छुपा नहीं. अपने पुत्र आत्मा की प्रेरणा से हमारे हृदय के विचारों को शुद्ध कीजिए ताकि हम आपके पूर्ण रूप से प्रेम करें और योग्य रीति से आपके पुत्र नाम की स्तुति करें. हमारे प्रभु यीशु मसीह क्रिस्त के द्वारा आमीन. ग्लोरी टू गॉड इन द हाईएस्ट एंड पीस टू हिज पीपल ऑन अर्थ. लॉर्ड गॉड हेवनली किंग, Almighty God and Father, we worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. Lord Jesus Christ, only Son of the Father, Lord God, Lamb of God, you take away the sin of the world, have mercy on us. You are seated at the right hand of the Father, receive our prayer. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. आमीन. अब हम पवित्र शास्त्र में से सुनेंगे. हम पढ़ेंगे यशायाह नबी की पुस्तक 50वां अध्याय उसका 7 से लेकर के 10 आयत तक. क्योंकि प्रभु यहोवा मेरी सहायता करता है, इस कारण कि मैंने संकोच नहीं किया, वरना अपना माथा चमक की नाई कड़ा किया, क्योंकि मुझे निश्चय था कि मुझे लज्जित होना ना पड़ेगा. जो मुझे धर्मी ठहराता है वे मेरे निकट है, और मेरे साथ कौन मुकदमा करेगा? हम आमने सामने खड़े हूँ, मेरा विरोधी कौन है? वे मेरे निकट आए, सुनो, प्रभु यहोवा मेरी सहायता करता है, मुझे कौन दोषित ठहरा सकेगा? देखो, वे सब कपड़े के नए समान पुराने हो जाएंगे और कीड़े खा जाएंगे. तुम में से कौन है जो यहोवा का भय मानता है और उसके दास की बातें सुनता है? जो अंधेरे में चलता हो और उसके पास ज्योति ना हो, वह यहोवा के नाम का भरोसा रखे और अपने परमेश्वर पर आशा लगाए रहे. देखो, तुम सब जो आग जलते हुए अग्नि बाणों को कमर में बांधते हो, तुम सब अपनी जलाई हुई आग में और अपने जलाए हुए अग्नि बाणों के बीच में आग की चलो. तुम्हारी यह दशा मेरी ओर से होगी और तुम संताप में पड़े रहोगे. परमेश्वर अपने कलाम के पड़े सुन जाने पे आशीष दे. आमीन. टुडेज गॉस्पेल रीडिंग इज टेकन फ्रॉम द बुक ऑफ सेंट जॉन चैप्टर 11 वर्सेस 45-53. बिकॉज ऑफ द रेजिंग ऑफ लाजरस द ज्यूस लीडर डिसाइड दैट जीसस मस्ट डाई. मेनी ऑफ द ज्यूस देयरफॉर हु हैड कम विद मैरी एंड had seen what he did, believed in him. But some of them went to the Pharisees and told them what Jesus had done. So the chief priests and the Pharisees gathered the council and said, "What are we to do? For this man performs many signs. If we let him go on, thus everyone will believe in him, and the Romans will come and destroy both our holy place and our nation." But one of them, Caiaphas, who was high priest that year, said to them, "You know nothing at all. You do not understand that it is expedient for you that one man should die for the people and that the whole nation should not perish." He did not say this of his own accord, but being high priest that year, he prophesied that Jesus should die for the nation, and not only for the nation, but to gather into one the children of God who are scattered abroad. So from that day on, they look counsel how to put him to death. This is the word of the Lord. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Today is the
second Sunday before Easter, and the theme for our meditation this morning is the meaning of the death of Christ. Friends, life comes from death and gaining by losing. Unfortunately, most of us in this world are all ready to gain, but none of us is willing to sacrifice. And this is exactly what St. John is wanting us to understand. Jesus gave life to his friend Lazarus, raised him up after 4 days, himself died on the cross, which became a debate. How this giver of life can die and yet not come back to life? But the miracle took place on the third day when Jesus resurrected, and the very reason why you and I are sitting and watching this, and not only in our church but in most of the churches, people are having this longing to worship this Lord Jesus Christ, who was crucified, who died, was buried, and rose again on the third day. The question before us is, what is it that would really persuade non-believers, how they would be convinced that the death and the meaning of Jesus Christ means that he didn't die as a criminal, but as the Savior of the world? And for this, we have two supports. One is what the scriptures foretold about the manner in which he would die, and the other is how Jesus himself explained how he is going to die and the results of his death. First, we will go and look into the book of Isaiah, where we just heard a reading from Isaiah chapter 50 and verses 4 to 10. And here we read that Isaiah 50, 4 to 10 tells us that God prepares his chosen servant and prepares him to suffer and yet not lose trust in him, keep on relying upon him though he suffers. In the New Testament, of course, we have, let's go to the birth of Jesus Christ, where the angel came to Mary and said, you must name him Jesus, because he is going to save his people from their sins. And this we find in the book of the Gospel of Luke, chapter 1 and verse 31. We also have the incident where the parents of Jesus took Jesus along with Mother Mary and Joseph for purification, and they were met by Simeon and Anna, and both of them pointed at him as the manner in which he is going to die. And to Mary it was told that a sword shall pierce through thy soul. And also Anna pointed at those who were longing for the Messiah, lifting up Jesus, said, here is the one who is the Messiah they had been longing for. Again, in the book of John, chapter 4, where we have the incident where Jesus was having a dialogue with the Samaritan woman, Jesus made a statement and he said, the salvation will come from the Jews. And let's remember, Jesus himself was a Jew. Again, we have a reference in the Bible where John the Baptist saw Jesus coming and he pointed at him and he said, here comes the Lamb of God who takes away the sins of the world. And again, we have the incident during the time of the trial of Jesus, where Caiaphas, the high priest for that year, unknowingly prophesied, and he said, it is better for one man to die than for the whole nation to perish. We have again in the letter of St. Paul, second letter to the Corinthians, which was our reading, second reading for today, which we haven't read for paucity of time. Here, Paul testifies, and of course,
All of us along with him would testify that the power of Christ's love shown in his death and its transforming effect continues to work on each one of us. Let's go to what Jesus said about his own death. In John chapter 12 verse 24, we read Jesus saying and explaining to his disciples, "Unless a grain of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it bears much fruit." And then again in the same chapter 12 of St. John verse 21, we hear Jesus saying, When I am lifted up from the earth, will draw all men to myself." Friends, the best way for us to understand the meaning of the death of Christ is, let's remember the time when Jesus was crucified at Golgotha along with two criminals. They tried to equate him with the criminals. But then, out of the two, one kept on jeering at him and laughing at him. But there was another one who realized he was sinful, he confessed, and these are the words that he heard from Jesus: "Today you will be with me in paradise." Beloved in Christ, in the present world, there are many who are laughing at the death of Jesus, not taking it seriously. But those who are believing, those who are putting their trust in him, are receiving eternal life. Maybe we, among those who believe, who trust, confess their sins, and gain eternal life through the death of Jesus Christ on the cross. Amen. आज जो हमारी आराधना का विषय है वो है प्रभु यीशु की मृत्यु का उद्देश्य, या प्रभु यीशु की मृत्यु का असली मायना। हम एक चीज को समझें कि जो जीवन मिलता है वो मृत्यु के द्वारा मिलता है, मसीही आधार ये है। और इसके साथ ये भी याद रखें कि त्याग करने के बाद ही हमको कुछ प्राप्त होता है। दुर्भाग्य की बात है कि आज संसार के अंदर लोग पाने को तो तैयार हैं, लेकिन कोई भी त्याग करने को तैयार नहीं है। जो प्रभु यीशु का जो संदेश है, जो प्रभु यीशु की मृत्यु का जो मायना हमें यूहन्ना आज समझाना चाहता है वो यही है कि प्रभु यीशु जिसने कहा, यूहन्ना के पहले जो उसके 11 बाप के पहले से लेकर के 44 पद में जो हमारे पिछले सप्ताह का विषय था कि प्रभु यीशु पुनरुत्थान और जीवन है, अब वही प्रभु यीशु जिसने लाजर को 4 दिन के बाद जीवित किया था, आज जब वो खुद मर रहा है तो एक डिबेट शुरू हो गई कि ये क्या बात है कि जो जीवन देने का दावा करता है और कहता है पुनरुत्थान और जीवन मैं हूं और खुद सूली पर लटका है। लेकिन हम इस चीज को अपने परमेश्वर का जो दिया हुआ वचन पवित्र बाइबल हमारे पास है, उसके द्वारा हम प्रभु के यीशु के जो मृत्यु का जो संपूर्ण मायना है उसको हम उस आधार पर अगर समझें तो हमको समझ में आ जाएगा। और आज जितने संसार में अविश्वासी हैं, शायद वो भी इस बात को मानेंगे कि आत्मा तो अपना कार्य करेगी, लेकिन कुछ समझ से भी हमको सहायता मिलेगी कि हम मानेंगे कि हाँ, वास्तव में प्रभु यीशु की मृत्यु जो है वो एक किसी प्रकार का क्रिमिनल वाली मृत्यु नहीं है, बल्कि जगत के मुक्तिदाता का ये एक मृत्यु है। और इसलिए हम वचन में देखेंगे, यदि हम पुराने नियम में देखें, जो यशाया नबी का जो आज हमें पाठ दिया गया था, जो भी पढ़ा हमने सुना है, उसका 50वां बाप और 4-10 में वहां लिखा है कि परमेश्वर ने अपने सेवक को तैयार किया कि दुख उठाने के बावजूद भी वो अपना जो भरोसा है, विश्वास है, वो परमेश्वर पर से नहीं हटा रहा। जो नए नियम में यदि हम आ जाएं, वहां पर देखें, तो वहां पर जो मरियम को जब फरिश्ता आया, जब उसने जो गर्भवती हुई पवित्र आत्मा के द्वारा, तो एक आदेश उसने दिया फरिश्ते ने, ये कहा कि इसका नाम तू मरियम रखना, क्योंकि ये अपने लोगों को उनके पापों से बचाएगा। इसके बाद
जब प्रभु यीशु की शुद्धि के माता की मरियम की शुद्धि के लिए जब प्रभु यीशु अपने माता पिता के साथ यरूशलेम के मंदिर में प्रवेश हुए, वहां पर भी लिखा है अन्ना और एक सिमियोन नामक व्यक्ति था जो परमेश्वर के भगत थे और बहुत परमेश्वर के करीब थे, भविष्यदाता थे। इन लोगों ने प्रभु यीशु को गोद में उठा करके लोगों को जो समय में मसीहा की इंतजार करते थे कहा कि ये जिसकी इंतजार थी वो अब आ गया। और इसके साथ साथ किस तरीके से प्रभु यीशु की जो मृत्यु होगा उसको भी उन्होंने बताया कि वो दर्दनाक होगी। इसके साथ हमारे पास और जो वचन के अंदर हमको देखने को मिलता है वो है हमारे प्रभु यीशु का वार्तालाप उस सामरी स्त्री से, जिसके बारे में हम यूहन्ना की इंजील के चौथे बाब के जो बाब के 22वें पद में पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु उस स्त्री से कहते हैं कि जो मुक्ति आएगी वो यहूदियों के द्वारा आएगी। और हम जानते हैं कि प्रभु यीशु कौन थे, वो खुद एक यहूदी थे। और इसके साथ फिर हमारे पास एक और प्रमाण है कि यूहन्ना बपतिस्मदाता ने प्रभु यीशु को आते देखा और उसने कहा यही वो परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठाए ले जाता है। और एक और हमारे पास प्रमाण है वो काइफस के नाम बारे में है जो महापुरोहित था उस समय में। उसने अनजाने में एक ऐसी भविष्यवाणी कर दी और कहने लगा कि बेहतर ये होगा कि एक व्यक्ति पूरे राष्ट्र के लिए मरे बजाय इसके कि सारा राष्ट्र इसकी वजह से नाश हो जाए। और लिखा है कि ये उसने अपने अनजाने में कहा और एक तरह से भविष्यवाणी कर दी कि प्रभु यीशु पूरे संपूर्ण यहूदी जो क्या कहेंगे समाज या पूरे देश के लिए प्रभु यीशु की मृत्यु जो हो रही है क्रूस पर वो संपूर्ण यहूदी समाज के लिए है। और हमारे पास एक और प्रमाण है जो हमने दूसरी रीडिंग तो नहीं करी लेकिन वो दूसरा करिंथियों जो पौलुस प्रेरित की पत्री में उसके 5वें बाब के 11 से 19 में पौलुस प्रेरित एक अपनी तरह की गवाही देता है और मैं सोचता हूं वो गवाह हम भी हैं कि प्रभु यीशु की मृत्यु के द्वारा नव जीवन है, उसमें शक्ति है और वो हमारे जीवनों को तब्दील कर रहा है। ना हमें और आज शायद आने वाली बहुत सी पीढ़ियों को ये जो प्रभु यीशु की मृत्यु सलीब पर हुई इसके द्वारा बहुत से जीवन तब्दील होंगे। हम अब प्रभु यीशु की अपने उनको भी देख लें जो बातें प्रभु यीशु ने अपने मृत्यु के बारे में कही, जिसमें हम यूहन्ना की इंजील के 12 बाब के 24वें पद में पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु एक बड़ा सुंदर उदाहरण देते हैं। वो कहते हैं जब तक गेहूं का दाना मिट्टी में मिलकर मरता नहीं है तब तक तो अकेला रहता है, लेकिन जब मर जाता है बहुत सी बालियां आती हैं बहुत डाल वो तो एकदम से उसका गुणांक हो जाता है, वो बढ़ जाता है। और वही चीज प्रभु यीशु ने अपनी मृत्यु की तुलना इसके द्वारा करी है। उसी यूहन्ना की इंजील के 12वें बाब के 21वें पद में फिर हम पढ़ते हैं और वहां प्रभु यीशु क्या कह रहे हैं कि मैं जब उठा लिया जाऊंगा तो मैं बहुत से लोगों को अपने करीब में खींच लूंगा। जो हमारे पास सबसे बेहतरीन तरीका प्रभु यीशु की मृत्यु के मायने को समझने का है वो उस दृश्य का है जब प्रभु यीशु को गोलगोथा पर में क्रूस पर किनके साथ चढ़ाया गया, दो चोरों के साथ। वो सोचते थे कि शायद इन दो चोरों के साथ क्या है, आज हम उन चोरों को तो नहीं पूछते लेकिन प्रभु यीशु को पूछते हैं। क्यों? क्योंकि एक उन चोरों में से ऐसा था जो प्रभु यीशु की हंसी उड़ाता था, खिल्ली करता था, कहता था यदि तू परमेश्वर का पुत्र है अपने को बचा हमें भी बचा, वो चुनौती करते हुए रह गए। दूसरा जो था वो पश्चतापी था, उसको अपने करने पर अपने किए पर पछतावा हुआ और उसने प्रभु यीशु की जो मुक्ति देने की शक्ति है उसको पहचान लिया और उसके बदले में उसे एक ऐसे शब्द सुनाई दिए और वो था आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। प्रिय भाइयों बहनों और परमेश्वर में विश्वास रखने वाले लोगों और वो लोग भी जो नहीं रखते,
एक हमारे पास सुसमाचार है कि यदि हम पश्चाताप करते हैं, यदि हम अपना पिछला जीवन छोड़ देते हैं और इस प्रभु यीशु मुक्तिदाता को जो हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर चढ़ा और उसने अपने लहू को बहा दिया, अपने बदन को दे दिया, यदि विश्वास करते हैं कि शायद शरीर तो नाशवान है लेकिन यदि हम विश्वास करते हैं प्रभु यीशु का वादा है कि हम अनंत काल का जीवन पाएंगे। परमेश्वर हम सबको आशीष दे, हमारे विश्वास को बढ़ाए कि हम इस अनंत काल जीवन को प्रभु यीशु की क्रूस पर मृत्यु के द्वारा हासिल कर सकें। आमीन। एवरी ब्यूटिफुल थिंग बिकॉज इन द क्रिएशन व्हाइल क्रिएटिंग द वर्ल्ड एंड दिस यूनिवर्स यू सॉ दैट इट वाज गुड बट वी रियलाइज दैट वी हैव बीन द कॉज ऑफ डिस्ट्रॉइंग व्हाट यू क्रिएटेड एज ब्यूटिफुल। We have destroyed what you created and are bearing the brunt of it. We pray, Heavenly Father, that you forgive our sins and that you will have mercy on humankind. As Heavenly Father, we grapple with this COVID-19 virus and we know there are scientists who are trying to fight this virus by inventing a vaccine for it, and there are doctors, nurses, other paramedical workers who are risking their lives. There are others who are infected, who are struggling to survive, and there are limited hospital facilities. There are national leaders who have to take decisions. Our economy is affected, and the whole world, which you handed over to humankind, is in a mess. And we believe, Heavenly Father, only your wisdom and your forgiveness can save us. And therefore, have mercy on all of us and forgive us our sins, so that this world, this planet may have received a new lease of life. In Jesus' mighty, sweet and holy name we pray. Amen. Aye, humare baap, tu jo asman par hai, tera naam paak mana jaye, teri baat shahat aaye, teri wajah se asman mein puri hoti hai, zameen par bhi ho, hamare roz ki roti aaj bhi bakhsh de, hamare kasooron ko maaf kar, ke hum bhi apne kasoorwaron ko maaf karte hain, hame pariksha mein na daal, balki burai se bacha, क्योंकि बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तक तेरा ही है। आमीन। एंड नाउ टू गॉड्स ग्रेशियस मर्सी एंड प्रोटेक्शन वी कमिट यू। द लॉर्ड ब्लेस यू एंड कीप यू एंड मेक हिज फेस टू शाइन अपॉन यू एंड गिव यू हिज पीस। एंड द ब्लेसिंग द गॉड ऑलमाइटी द फादर द सन एंड द होली स्पिरिट रेस्ट रिमेन विद ईच वन ऑफ यू एंड विद ऑल योर डियर वंस व्हेरेवर दे मे बी एंड ऑल दोज हु आर इन्फेक्टेड बाय कोविड एंड दोज हु फाइट इट नाउ एंड फॉरएवरमोर। Oh.